हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Redmi 13C एंड्रॉइड मोबाइल फोन में आप अपने मोबाइल फोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपके मोबाइल फोन के स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आती है ना, तो इसके सॉल्यूशन के लिए करना क्या है। देखिए, सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फोन को रिबूट करना है। फोन को रिबूट करने के लिए फोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। आपका ये पेज आएगा, इसमें आपको रिबूट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल फोन ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रिबूट करने से ये होता है कि हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो प्रॉब्लम जो सॉल्व हो जाती है फोन को रिबूट करने से। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस करना क्या है। देखिए, आपको अपने फोन का स्टेटस बार ये वाला ओपन करना है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर आपको चेक करना है कि आपके मोबाइल फोन का अगर ब्लूटूथ किसी भी दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्टेड होगा तो इससे आपके फोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज नहीं आती है, तो इसे आपको ब्लूटूथ को बंद करके रखना है। और अगर आपके मोबाइल फोन का एयरप्लेन मोड अगर चालू है तो इसे भी आपको बंद करके रखना है। अगर आपका मोबाइल फोन साइलेंट मोड पे एक्टिवेट है तो साइलेंट मोड से हटा के रखना है फोन को। ये जो मैंने आपको स्टेटस बार की 3 सेटिंग बताई है ना, इन तीनों में से कोई भी सेटिंग अगर चालू रहेगी तो इससे आपके फोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज नहीं आती है। इन्हें आपको बंद रखना है। आपको इन्हें तभी चालू करना है जब आप इनका यूज करेंगे, ठीक है ना। अदर टाइम इन्हें बंद करके रखना है। ठीक है, अब देखिए दोस्तों, अगला प्रोसेस आपको करना क्या है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर एक बार चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि हमारे मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, या फिर कभी अपडेट आ जाता है फोन के अंदर तो हमें पता भी नहीं लगता है। तो मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर अगर अपडेट नहीं होता है तो इससे हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में कुछ कमियां आने लगती हैं। तो आपके फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट है या नहीं, आपको चेक कैसे करना है। देखिए, सबसे पहले आपको ना मोबाइल फोन का इंटरनेट आपको चालू कर लेना है। ठीक है, इसके बाद आपको जो है ना मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज में आपको है ना सबसे ऊपर ये अबाउट फोन के सामने अगर इस तरीके का ये अपडेट का बटन दिखाई देता है तो इसे आपको टैप करके अपने फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, जिससे आपके फोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस करना क्या है। देखिए दोस्तों, आपके मोबाइल फोन का जो स्पीकर होता है ना, मोबाइल फोन के स्पीकर को आपको हल्के हाथों से साफ करना है। होता क्या है कि मोबाइल फोन के स्पीकर में थोड़ी बहुत धूल मट्टी चिपक जाती है, जिसके कारण साउंड की प्रॉब्लम आती है। तो आपको ध्यान रखना है कि हल्के हाथों से किसी ब्रश, कॉटन या जैसे भी करके, लेकिन हल्के हाथों से साफ करना है। ज्यादा ताकत, प्रेशर, दबाव स्पीकर में नहीं लगाना है, नहीं तो हो सकता है कि आपके मोबाइल फोन के स्पीकर के जो अंदर के जो पार्टिकल्स है वो डैमेज हो सकते हैं और मोबाइल फोन का स्पीकर बिल्कुल ही खराब हो सकता है। तो इसलिए आपको हल्के हाथों से स्पीकर को साफ करना है। ठीक है, इस बात का ध्यान रखना है। अब देखिए दोस्तों, आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस अगर कोई भी काम नहीं करते हैं तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज फोन को रीसेट नहीं करना है। फोन को रीसेट करने के लिए आप फोन का सेटिंग पेज ओपन कर लीजिए। सेटिंग पेज में आपको सबसे ऊपर ये सर्च सेटिंग का ऑप्शन टैप करना है। यहाँ पर सबसे ऊपर सर्च बार में आपको रीसेट आपको टाइप करना है, रीसेट या फिर फैक्ट्री रीसेट, इन दोनों में से आपको एक टाइप करना है। तो आपको नीचे की साइड ये ऑप्शन शो हो जाएगा फैक्ट्री रीसेट का, इसे आपको टैप करना है। तो आपका मोबाइल फोन आपको डायरेक्टली सेटिंग पेज में लेकर आएगा। आपको नीचे की साइड ये इरेज ऑल डेटा का ऑप्शन टैप करना है, इससे आपका मोबाइल फोन रीसेट हो जाएगा और आपके फोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है कि आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करने हैं, उसके बाद ही आपको अपने मोबाइल फोन को रीसेट करना है। ठीक है, तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज करने हैं, इससे आपके मोबाइल फोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज करने के बाद भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती तो आपको करना क्या है। देखिए दोस्तों, आपके मोबाइल फोन का जो सर्विस सेंटर होगा ना, अपने मोबाइल फोन के सर्विस सेंटर चले जाना है, अपना फोन वहां पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फोन के हार्डवेयर में कोई दिक्कत होगी जिसकी वजह से आपकी साउंड की प्रॉब्लम आ रही है, क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन आपको बताए हैं वो मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए हैं। अगर मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर की किसी कमी के कारण आपकी प्रॉब्लम आ रही है तो मेरे बताए हुए तरीकों से आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, अदरवाइज आपको अपने मोबाइल फोन के सर्विस सेंटर जाना पड़ेगा। ठीक है।